नमस्ते दोस्तों, आज हम इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा बनाने जा रहे हैं। ये खांसी और जुकाम में कोरोना काल में बहुत ही कारगर सिद्ध होता है। तो इसे बनाने के लिए हमने ये सामान ले रखा है, तो शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ये सामान ले रखा है। इसमें मैंने आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच सौंफ, हल्दी 1/4 चम्मच, सौंठ 1/4 चम्मच और सेंधा नमक ले रखा है 1/4 चम्मच और गिलोय। अगर गिलोय ना मिले तो उसके पत्ते भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने दालचीनी ले रखी है, छोटे छोटे पीसीस 3 लिए हैं। 7 से 8 पीसीस मैंने काली मिर्च के ले रखे हैं और लौंग 3 पीसीस ले रखे हैं। तो ये मैं गिलोय की डंडियाँ यूज़ कर रही हूँ। इसको छोटे छोटे पीस काट लेते हैं और इसको अच्छे से हम क्रश कर लेंगे। अब इसी में हम ये दालचीनी भी डाल देंगे, काली मिर्ची भी डाल देंगे और लौंग भी डाल देंगे और इसको भी हम क्रश कर लेते हैं। यहाँ मैंने 2 गिलास पानी के ले लिए हैं, वो बॉईल होना शुरू हो गया है। इसमें डालेंगे अजवाइन, सौंफ, सौंठ और ये गिलोय, काली मिर्ची, दालचीनी और लौंग। अब हम इसमें 1/4 चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे। अगर सेंधा नमक नहीं है तो कोई भी नमक आप डाल सकते हो, पाकिस्तानी नमक या फिर नॉर्मल नमक भी आप यूज़ कर सकते हो। इसने अपना रंग छोड़ना शुरू कर दिया है। 4 से 5 मिनट हम पकाएंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स का असर इसमें आ जाए। 3 से 4 मिनट हो गए हैं। हमारा काढ़े का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हल्दी का भी डाल देते हैं। तो इसको एक मिनट पका लेते हैं। हमारा काढ़ा बनकर तैयार है, तो हम इसे छान लेते हैं। लास्ट में हम इसके ऊपर डालेंगे ये तुलसी के पत्ते, जो कि मैंने 15 पत्ते ले रखे हैं। इसमें हम काट के इसमें डाल देंगे और इसको थोड़ी देर रहने देंगे ताकि इसका असर भी इसमें आ जाए। आप चाहो तो काढ़ा बनते बनते भी तुलसी के पत्ते डाल सकते हो। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो तो डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें। इससे खांसी और जुकाम में बहुत ही लाभ मिलता है। इसे हफ्ते में 3 बार लें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे वीडियो को लाइक करना मत भूलें।